Hello students and assalamu alaikum to all of you. This is an introduction of advanced financial management of ACCA. My name is Shahnawaz Ahmed and I'm teaching this paper for the last 15 years. I'm teaching for ACCA all the papers, which is my relevant papers such as F7, F9, F6, AFM, SBR and ATX. So, as far as my teaching career is concerned, I'm also sharing my qualification with you. I'm an ACCA. I've also completed my master's in economics and finance from University of Karachi, as well as I'm a semi-finalist. My core areas of teaching is financial reporting and corporate reporting, taxation and financial management in corporate finance. I'm teaching this financial management and advanced financial management with respect to multiple professional qualifications, such as in ACCA, I'm teaching the FM, the financial management and advanced financial management. As far as the CIMA exam is concerned, I'm teaching their financial management core paper, that is F3, strategic financial management. And for ICMAP, I'm also teaching their SFM, strategic financial management. Now this video is about the ACCA advanced financial management course. So this video mein hum discuss karenge ke advanced financial management course ka syllabus kya hai, how it is related with the previous syllabus of financial management. Wo students jo financial management dene ke baad optional paper opt karna chahte hain, to unke liye kitna relevant paper banta hai. Because AFM is an optional paper, it's not a compulsory paper. So aapko opt karna hota hai AFM, AAA, APM or ATX mein se do paper aapko opt karne hai. So this is one of the very important and very considered to be a necessary paper for the financial management function. So normally student hamare jo hai wo AFM opt karte hain due to some very interesting knowledge about financial management in the syllabus. फिर हम पेपर पैटर्न डिस्कस करेंगे और ये डिस्कस करेंगे कि जिस पेपर को पास करने के लिए टिप्स आपके पास क्या रिक्वायर्ड होती हैं. हम सितंबर अटेम्प्ट के लिए एंड दिसंबर अटेम्प्ट के लिए, दिसंबर 2021, सितंबर 2021 हम एक ऑनलाइन कोर्स स्टार्ट करने जा रहे हैं फर्स्ट वीक ऑफ जून से. तो जो लोग हमें ऑनलाइन लाइव क्लासेस में ज्वाइन करना चाहते हैं वो हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं आफ्टर दिस वीडियो एंड गेट इनसाइट अबाउट आर कोर्स डिटेल. So let's begin with the introduction session. First of all, अगर आप AFM को FM के syllabus से compare करते हैं तो आपको यहाँ पर नज़र आएगा कि AFM के अंदर आपका जो role है वो a senior advisory role बन जाता है. आप एक senior advisory role के अंदर रहते हुए advice देते हैं about the business activities. So your role of senior financial advisor in a multinational organization. So not sirf aap domestic context ke andar advice dete hain, balki aap ek international context mein as a multinational organization, working with a multinational organization. So is syllabus mein kuch aapko international issues bhi dekhne ko milenge. Agar hum financial management ki syllabus ko dekhein ek nazar, to jo log financial management padh chuke hain, unhone wahan par kuch areas study kiye honge, such as investment appraisal, one of the core area of financial management. And business finance, business valuation and risk management. FM ke syllabus mein ye do topics, business valuation and risk management, was there and intro level topics. Or there was another additional topic which is called working capital management, jiski AFM ke andar itni khas resemblance ya relevance nahi. Other than that, baki jo FM ke topics hain wo sab ke sab री-एग्जामिन होते हैं और एडवांस लेवल पे एग्जामिन होते हैं AFM. सो इन्वेस्टमेंट अप्रेजल को लेकर हमारे पास एडवांस फाइनेंशियल मैनेजमेंट में है एडवांस इन्वेस्टमेंट अप्रेजल, जिसके अंदर हम कुछ नए एडिशनल टॉपिक्स पढ़ते हैं, सच एज द इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट अप्रेजल डिसीजन. हमें एक इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट डिसीजन को इवेल्यूएट करने को दिया जाएगा थ्रू NPV, जिसके अंदर करेंसी के इश्यूज होंगे, जिसके अंदर टैक्स के इश्यूज होंगे, मल्टीपल इश्यूज हमें कंसीडर करने पड़ेंगे एंड देन वी हैव टू इवैल्यूएट. देन हमें कुछ एडवांस टेक्निक अप्लाई करनी पड़ेगी सच एज APV.
adjusted present value method, which was not examinable in FM. इसी तरीके से आपके पास कुछ additional topics होंगे जैसे MIRR, FM के अंदर IRR का concept हमने पढ़ा है, यहाँ हम concept पढ़ते हैं MIRR, that is the modified internal rate of return. इसी तरीके से अगर बात की जाए valuation and mergers की, तो AFM के अंदर एक significant portion of the syllabus is based on acquisition and mergers and reconstruction and reorganization, जिसमें आपको different merger and acquisition के context discuss करने होंगे, different reconstruction and reorganization activities को discuss करना होगा, advices देनी होगी, और business valuation की जितनी भी techniques हमने पढ़ी थी वो advanced level के ऊपर business valuation की techniques आपको पढ़ाई जाएंगी, such as a new technique for business valuation method such as called the free cash flow method, cash flow based valuation. ये हमें FM में नहीं पढ़ाया जाता, लेकिन advanced financial management में one of the technique for business valuation is free cash flow. And similarly, intangible assets को value करने की technique हमने AFM में नहीं पढ़ी थी, लेकिन यहाँ पर आपको intangible asset को भी value करने के तरीके बताए जा सकते. इसी तरह synergies वगैरह की discussion, merger and acquisition की financing के issues, merger and acquisition के ethical issues, stakeholders involvement, demergers, management buyout, इस तरह के topics हमें AFM में advanced level पर पढ़ने होते. Risk management, one of the most important syllabus part is, was in FM at the very introduction level. लेकिन एडवांस फाइनेंशियल मैनेजमेंट मीन्स वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट एरिया जिसके ऊपर एक लाइकली सवाल बनता है, और ये आपको डिस्कस करेगा वो टॉपिक्स जो आप AFM में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं. फॉर एग्जांपल करेंसी हेजिंग मेथड्स हम दोबारा पढ़ेंगे विद सम एडवांस डिटेल, एंड इंटरेस्ट रेट हेजिंग मेथड. इंटरेस्ट रेट वॉज वेरी लिमिटेड इन FM, बट नाउ दिस इज अ डिटेल्ड टॉपिक एज फार एज AFM इज कंसर्न. तो करेंसी में भी हम डेरिवेटिव्स पढ़ेंगे, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स पढ़ेंगे, ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट्स पढ़ेंगे, उनके डिटेल कैलकुलेशन पढ़ेंगे. इंटरेस्ट रेट के अंदर भी हम जो इंटरेस्ट रेट हेजिंग मेथड्स हैं, FRA हो गया, इंटरेस्ट रेट फ्यूचर हो गया, इंटरेस्ट रेट ऑप्शंस हो गए, स्वैप्स हमारे सिलेबस के अंदर हैं जो AFM के सिलेबस में मौजूद नहीं थे. सो ये कंपैरिजन है FM और AFM का. तो जो लोग FM रिसेंटली पढ़ चुके हैं उनके लिए एक आइडियल पेपर है ताकि उनकी जो नॉलेज है वो कैरी फॉरवर्ड कर सकें. जो लोग FM कुछ अरसे पहले जिन्होंने पढ़ा था, तो उन्हें AFM में ये सारे एरियाज रिवाइज करने का मौका मिलेगा. एग्जामिनर या AFM का सिलेबस आपसे क्या डिमांड करता है? ऑन सक्सेसफुल कंप्लीशन ऑफ दिस एग्जाम कैंडिडेट शुड बी एबल टू. ये सिलेबस पढ़ने के बाद आपके पास क्या नॉलेज आएगी, ये सिलेबस पढ़ने के लिए आपको क्या नॉलेज रिक्वायर्ड है? Explain and evaluate the role and responsibility of senior financial executive or advisor in meeting conflicting needs of stakeholders, and recognize the role of international financial institutions in the financial management of multinationals. Next is evaluate investment decisions and assessing their financial and strategic consequences. That is the investment decision, but domestic as well as international investment decisions. Similarly, you have to assess and plan acquisitions and merger as an alternate growth strategy. Hame pata hai growth ki do strategies hoti hain, inorganic strategy. To organic means aap chalte hain to apne hisab se aap business ko expand karte hain. Inorganic means ek best zariya hai merger and acquisition. Evaluate and advise on alternate corporate reorganization strategies. Reorganization means ki aap apne business ko aise structure kare, which is the change in the business fundamental reorganization of business, apne shares ko alter karte hain, so and so on, demergers wagaira. Apply and evaluate alternate advanced treasury and risk management function, jo main already aapko bata chuka hu, derivatives aur hedging methods and derivatives, unke bare mein detail knowledge. And apply employability and technology skills, kyunki ab zyada tar countries ke andar AFM exam, professional exam computer based ho chuke hain, to necessary technical skills aapko required hai examination mein ki kis tarike se aap apni technical skills demonstrate karenge. Is diagram ke andar aapko sare areas nazar aa rahe hain jo hamare liye important hain.
Section A of the syllabus, role of senior financial advisor. Section B of the syllabus, a very important one, that is the investment decision. Section C, acquisition and merger. Section D, reconstruction and reorganization. And Section E, treasury and advanced risk management. And now the employability and technological skills. So this is considered to be one of the most important areas of the syllabus. This one considered to be and merger and acquisition. Now, as far as the examination structure is concerned, aapko ye pata hona chahiye ki professional exams jo hai uska duration jo hota hai wo 3 hours and 15 minute examination time hota hai aapke paas. Timing point of view say examination hamesha professional exams khas taur par optional jo papers hain they are very very tough in terms of time management. To aapko apni studies ke duran ye seekhna hai ki kis tarah se aap apne paper ko attempt karenge so that you can apply your knowledge और पूरे 100 मार्क्स को आप अटेम्प्ट करने की कोशिश करें विच इज़ अ चैलेंजिंग टास्क बट नॉट इम्पॉसिबल. स्टूडेंट्स यूजुअली नॉट एबल टू अटेम्प्ट दी 100 मार्क्स इन द एग्जाम एनवायरनमेंट बट आप अगर कोशिश करते हैं सीखते हैं कि आपको गिवन टाइम के अंदर किस तरह से 100 मार्क्स का पेपर अटेम्प्ट करना है तो दिस इज नॉट इम्पॉसिबल. सेक्शन ए ऑफ द सिलेबस, सेक्शन ए में आपके पास एक सिंगल क्वेश्चन आएगा 50 मार्क्स का विच इज़ अ केस स्टडी एग्जाम. नाउ दिस इज़ अ टफ थिंग. जब आपके पास एक केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आता है तो उसके अंदर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होती हैं और इन्फॉर्मेशन को राइटली एक्सट्रैक्ट करना और उसको आंसर करना दैट इज़ वेरी टफ. सो आप प्रैक्टिस करेंगे पास पेपर्स की, रिवीजन किट से आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे 50 मार्क्स वाले, तो आपको आइडिया होगा कि कौन सा एरिया ज़्यादा एग्जामिन होता है और हाउ यू कैन प्ले विद द इन्फॉर्मेशन. दिस विल कंटेन 4 प्रोफेशनल मार्क्स. यस, इन सेक्शन ए आपके पास 4 प्रोफेशनल मार्क्स अवेलेबल होंगे जो कि आप इजीली ले सकते हैं अगर आपने जो भी रेलेवेंट टेक्निक्स फॉलो की हैं. आपको रिपोर्ट या एक ब्रीफिंग पेपर प्रेजेंट करना होगा तो आपके पास जो है रिपोर्ट का फॉर्मेट या ब्रीफिंग पेपर वगैरह की आपको डिटेल नॉलेज रिक्वायर्ड होगी किस तरह से आप फॉर्मेटिंग करते हैं. ये जो सिंगल 50 मार्क्स का क्वेश्चन आता है ये ज़्यादातर दो एरियाज़ को मेनली फोकस कर रहा होता है जिसके अंदर आपके पास वैल्यूएशन, जिसके अंदर आपके पास इन्वेस्टमेंट डिसीजन भी हो सकते हैं, रिस्क मैनेजमेंट भी हो सकता है, मल्टीपल टॉपिक्स. सेक्शन ए कंसिडर मल्टीपल टॉपिक्स और इसके अंदर आपके थ्योरेटिकल टॉपिक्स भी होंगे, इसके अंदर आपकी न्यूमेरिकल्स भी होंगे और थ्योरी प्लस न्यूमेरिकल. नाउ एज इट इज़ अ प्रोफेशनल एग्जाम तो ऑब्वियसली थ्योरेटिकल एलिमेंट ज़्यादा होता है एज कम्पेयर टू न्यूमेरिकल वन. सेक्शन बी की अगर हम बात करते हैं, सेक्शन बी में आपके पास 50 मार्क्स, सेक्शन बी कंप्राइजेज ऑफ 50 मार्क्स और इस 50 मार्क्स के अंदर आपके पास 2 कंपल्सरी 25 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे. All section B question will be scenario based again and contain a combination of calculation and narrative marks and they will not be any wholly narrative question. कोई भी एक 25 marks का theory का question नहीं होगा. Question जो भी होगा वो theory plus calculation. कुछ parts theory के कुछ parts calculation के इसके अंदर हम cover करेंगे. Now यहाँ पर हम कुछ tips and techniques ही बात कर लेते हैं क्योंकि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि इट्स अ कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम्स तो आपको सीबी फॉर्मेट के अंदर प्रैक्टिस करवाई जाएगी ताकि आपको सेक्शन ए के क्वेश्चन अटैम्प कैसे करने हैं, सेक्शन बी के क्वेश्चन कैसे अटैम्प करने हैं, वर्ड और एक्सेल डॉक्यूमेंट को किस तरह से इस्तेमाल करना है, प्रेजेंटेशन कैसे करनी है, प्रोफेशनल मार्क्स कैसे लेने हैं, उसकी एक नॉलेज प्रोवाइड की जा सके. नाउ राइटिंग अ गुड आंसर हाउ टू डिमॉन्स्ट्रेट प्रोफेशनलिज्म. क्वेश्चन 1 विल इंक्लूड 4 प्रोफेशनल मार्क्स, टिपिकली अ रिपोर्ट. तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप एक अप्रोप्रिएट फॉर्मेट इस्तेमाल करें. आपका स्ट्रक्चर लॉजिकल होना चाहिए, सिक्वेंशियल होना चाहिए. आप सूटेबल हेडिंग्स और सब हेडिंग्स इस्तेमाल करेंगे एज पर द रिक्वायरमेंट ऑफ द क्वेश्चन. राइट क्लियरली एंड कंसाइजली. सिमिलरली हमें जो है वो वी हैव टू राइट क्लियरली एंड कंसाइजली. तो अब क्योंकि सीबी एग्जाम है ज़्यादातर तो जो भी आप प्रेजेंटेशन देंगे वो प्रेजेंटेशन आपकी क्लियरली होनी चाहिए. आपको टू द पॉइंट आंसर देना है जो आपसे एग्जाम में पूछा जा रहा है. तो आप ये 4 प्रोफेशनल मार्क्स डिफरेंट चीज़ों के लिए आप ले सकते हैं अगर आप एक प्रॉपर स्ट्रक्चर्ड आंसर डेवलप करें. नाउ सम टिप्स फ्रॉम द एग्जामिनेशन टीम एंड दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट दैट आपको एग्जामिनर रिपोर्ट फ्रीक्वेंटली स्टडी करनी चाहिए जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि जी पास में स्टूडेंट ने क्या मिस्टेक्स की हैं जो कि आप अवॉइड करके अपना पास होने के चांसेस को मैक्सिमाइज कर सकते हैं. सो की थिंग इज एग्जामिनर रिपोर्ट.
सो विद एग्जामिनर रिपोर्ट लेटेस्ट एक वीडियो आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर मिलेगी जो मैं अभी फ्यूचर में रिकॉर्ड करूंगा और हम एक लेटेस्ट एग्जामिनर रिपोर्ट को डिस्कस करेंगे अबाउट AFM. सो यू हैव टू सप्लीमेंट योर स्टडीज विद वाइड रीडिंग. आपको अपनी स्टडीज को वाइड रीडिंग के साथ सप्लीमेंट करना है. होता ही है नॉर्मली स्टूडेंट वाइड करते हैं बाय रीडिंग स्टडी टेक्स्ट, लेकिन प्रोफेशनल एग्जाम में आपके पास जो रिसोर्सेज अवेलेबल हैं उसके अंदर आपको एक स्टडी टेक्स्ट प्रॉपरली गो थ्रू करना चाहिए. इसके साथ साथ आपको तमाम टेक्निकल आर्टिकल्स जो कि ACCA की वेबसाइट्स पर अवेलेबल हैं वो स्टडी करने हैं. हम अपने सिलेबस में वो तमाम टेक्निकल आर्टिकल्स की डिस्कशन क्लास में करते हैं नॉर्मली. और इसके अलावा आपको रेलेवेंट फाइनेंस जर्नल्स न्यूज़ वगैरह स्टडी करनी चाहिए ताकि आपको आइडिया हो कि करंट मार्केट में इस वक्त फाइनेंशियल मैनेजमेंट इन्वायरमेंट में क्या चीज़ें चल रही हैं. सो एक थॉरो स्टडी चाहिए आपको और उसको आप सप्लीमेंट करेंगे प्रैक्टिस क्वेश्चन के साथ विच इज़ पास्ट पेपर और रिविजन के. Be aware that more than one topic area of the syllabus may be examined in a question. Relate any discussion or evaluation to the scenario in the question. Context is very important. Now, something this is missing. A student normally generalized answer mein likhte hain aur usko scenario se aur case se link nahin karte. Agar aap koi bhi advice de rahe hain, you should know ke context of the question kya hai. Use your exam time effectively. Good time management skills are essential. Aur ye time management skills aapko विद द पैसेज ऑफ टाइम विद प्रैक्टिस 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 आप ये टाइम मैनेजमेंट स्किल सीखते हैं. आपको ये इवेल्यूएट करना आना चाहिए एग्जाम में कि आपको कौन सा क्वेश्चन पहले अटैम्प्ट करना है, कितने टाइम ड्यूरेशन में अटैम्प्ट करना है, कौन सा पार्ट आपको करना है, कौन सा पार्ट आपको नहीं करना, तो आप ताकि मैक्सिमाइज कर सकें अपनी टाइम मैनेजमेंट को. स्ट्रक्चर योर आंसर प्रेजेंटेशन इज क्रिटिकल. वी हैव ऑलरेडी डिस्कस दैट कि अगर आपके 4 प्रोफेशनल मार्क्स विच की टू पास तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप प्रैक्टिस करते वक्त सेक्शन ए स्पेसिफिकली इस स्टाइल से क्वेश्चन प्रेजेंट करेंगे कि आपकी प्रेजेंटेशन लॉजिकल हो और एग्जामिनर को आपका क्वेश्चन मार्क करने में आसानी हो रही हो. नाउ इसके अलावा आप मेरा यूट्यूब चैनल ज्वाइन कर सकते हैं सर शाहनवाज के नाम से. ये आपको नज़र आ रहा होगा अपनी स्क्रीन पर. यहाँ पर आपको ACCA के हवाले से, AFM के हवाले से, FM के हवाले से, SBR के हवाले से डिफरेंट लेक्चर्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे और डिफरेंट शॉर्ट लेक्चर्स आपको मिलेंगे जो कि आपकी नॉलेज को फर्दर इन्हेंस कर सकते हैं, आपको शॉर्ट टाइम के अंदर इंपॉर्टेंट नॉलेज प्रोवाइड कर सकते हैं. सो आप इसके साथ भी इन टच रहें. और इसके अलावा यू कैन कॉन्टेक्ट अस ऑन आर व्हाट्सएप नंबर विच इज़ 0336286936. एडमिशन के हवाले से, डिटेल के हवाले से, टाइमिंग के हवाले से.